दोस्तों, कॉमन कोल्ड एक सामान्य बीमारी है जो कि वायरस के द्वारा फैलती है। यह एक कम्युनिकेबल डिजीज होती है। अगर हम इसके सिम्टम की बात करें, लक्षण की बात करें, इसमें छींक आना तथा नाक बहना, सिर दर्द होना, बुखार आना तथा गले में दर्द होना इत्यादि हो सकती है। अगर हम इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट में आप टिंचर बेंजोइन का भाप भी ले सकते हैं तथा नाकबंद हेतु आप नेजल ड्रॉप सुबह शाम 3 दिनों तक डाल सकते हैं। तथा हम कॉमन कोल्ड हेतु टैबलेट सोलबिन कोल्ड या फिर चेस्ट इन कोल्ड या फिर बिन कोल्ड टैबलेट ले सकते हैं।